मुझे भेड़िया क्यों पसंद है आज बताऊंगा। इस वीडियो के बाद आप सिग्मा मेल भी बन जाओगे। इसके 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नंबर 1, आपने सर्कस में हाथी को देखा होगा, यहाँ तक कि जंगल के राजा शेर को भी नाचते दिख जाएगा, लेकिन भेड़िया नहीं, क्योंकि भेड़िया पालतू नहीं बनता। वो लड़कर मर जाएगा लेकिन पालतू नहीं बनेगा। नंबर 2, ये मेरा टाइप है। भेड़िया हमेशा ताजा मांस खाता है, पुराना खराब मीट नहीं समझे दोस्त। नंबर 3, भेड़िया कभी भी अपने परिवार यानी ग्रुप को छोड़कर नहीं भागता, बल्कि उनकी देखभाल करता है और इज्जत करता है। बुढ़ापे में जब उसका परिवार शिकार नहीं कर पाते तो खुद खाना खिलाता है। वो अपने भाई बहनों को अच्छे से पहचानता है और उनके साथ शादी भी नहीं करता। किसी और जानवरों की तरह शादी नहीं करता है, अक्सर एक से ही शादी करता है, जिंदगी भर उसी के साथ रहता है। जल्दी कमेंट करके बताओ आप कौन से टाइप के हो, और ऐसी वीडियो चाहिए तो कमेंट में यस टाइप करें।